Hello guys, welcome to this interesting fact shorts part 6. क्या बोला तूने? Part 6. तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। भाई जब भी आप लोग छींकते हैं तो कुछ रैंडम पर्सन्स या आपकी जान क्या बोला तूने? आपकी जान पहचान के लोग आपको ब्लेस यू जरूर बोलते हैं। बेसिकली गाइस लोग जाने अनजाने में ब्लेस यू वर्ड यूज़ करते हैं, बट देयर इज साइंटिफिक रीजंस टू। गाइस बेसिकली व्हेन वी स्नीज, हमारा जो हर्ट होता है वो मिली सेकेंड्स के लिए रुक जाता है। इसका एक बैड इम्पैक्ट नहीं हमारे ऊपर, बट हमारा जो हर्ट होता है वो कुछ बीट्स को स्किप कर जाता है, इसलिए लोग ब्लेस यू बोलते हैं। गाइस ये फैक्ट सुन के आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एंड फॉलो फॉर मोर।